मैं प्रिया सिंह भाकर, विद्युत अभियांत्रिकी विभाग की पीएचडी शोधार्थी और आज के उद्घाटन समारोह की उद्घोषिका आप सभी का भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ के भव्य परिसर के इस सुखद उद्घाटन समारोह में हार्दिक अभिवादन करती हूँ। मैं आमंत्रित एवं अभिवादन करती हूँ आज के समारोह के मुख्य अतिथि महोदय श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी, माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री भारत सरकार का। मैं आमंत्रित एवं अभिवादन करती हूँ श्री संजय धोत्रे जी, माननीय शिक्षा राज्य मंत्री भारत सरकार का। मैं आमंत्रित एवं अभिवादन करती हूँ श्री अमित खरे जी, माननीय सचिव उच्चतर शिक्षा विभाग शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार का। मैं संस्थान के निदेशक प्रोफेसर सरित कुमार दास जी, महानिदेशक CPWD श्री विनीत कुमार जायसवाल जी, विशेष महानिदेशक CPWD श्री अनंत कुमार जी तथा IIT रोपड़ के सभी डीन, एसोसिएट डीन, कार्यवाहक कुलसचिव महोदय, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के सभी सदस्य, सभी विभागाध्यक्ष, संकाय सदस्य, शैक्षणिक, तकनीकी, प्रशासनिक विभाग प्रमुख, अनुभागीय अधिकारी, कर्मचारी गण, वर्तमान एवं पूर्व के सभी छात्र छात्रा, सभी गणमान्य व्यक्तियों तथा मीडिया और प्रेस के सभी प्रतिनिधियों का भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ के नवनिर्मित परिसर के इस उद्घाटन समारोह में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ। हम आज IIT रोपड़ के इस प्रांगण में विद्या की देवी माँ सरस्वती का सरस्वती वंदना से आवाहन एवं वंदन करते हैं। या कुंदेन्दु तुषारहार धवला, या शुभ्रवस्त्रावृता, या वीणावरदण्डमण्डितकरा, या श्वेतपद्मासना, या ब्रह्माच्युत शंकर प्रभृतिभिः देवैः सदा पूजिता, सा मां पातु सरस्वती भगवती निशेषजाढ्यापः। अब मैं संस्थान के निदेशक प्रोफेसर सरित कुमार दास जी को स्वागत भाषण हेतु आमंत्रित करना चाहती हूँ। एजुकेशन मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी, ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट एजुकेशन श्री संजय धोत्रे जी, द एजुकेशन सेक्रेटरी श्री अमित खारे, डीन्स, फैकल्टी मेंबर्स, स्टाफ मेंबर्स, इनवाइटेड डिग्निटरीज, ऑल अदर स्टेक होल्डर्स ऑफ IIT रोपर, मेंबर्स ऑफ द प्रेस, लेडीज एंड जेंटलमैन and my dear students. This is a red letter day in the history of IIT Ropar. We have been waiting for 12 years for this day, when our campus is not only built, but it is dedicated to the nation. It may be just a coincidence, but I think it is a significant coincidence that this is taking place on a day on which Durga Puja starts. As you know, Durga Puja symbolizes the triumph of good over evil. And not only that, it is the triumph of light over darkness. And what can be more connected to light than education? So it is very significant that on this auspicious day, IIT Ropar's permanent campus is being inaugurated. But then, why are we so excited about the inauguration of the campus? Friends, just
think of certain names: Nalanda, Takshashila, Vikramshila. What does come to your mind? What comes to your mind are few great educational institutions with hundreds, even thousands of years of legacy. So, just like the seat of an education talks about the contribution of that educational system to the world, I am absolutely sure that today is a day on which we are starting a tradition at IIT Ropar, which will not only be enlightening this country, this nation, but also the whole world for centuries, maybe millenniums to come. In fact, when you enter this campus, right in the beginning, you will see it in the video after my lecture, that we have erected the pillars which shows the inscription of Indus Valley, Gupta and Shaka times, because Ropar was a city which was a part of Indus Valley, Gupta, Shaka and all other civilizations of this region. And so, on the base of that great heritage, we are building an institution, a temple of modern Indian education. Now, when we were building this campus, two things we had to keep in mind. We had to build it fast, because towards the beginning we were a little late. But my dear friends, the pace at which we have built this campus is amazing. We started just 5.5 years back, and today it's a sprawling campus, completely operational. We have built it in 5.5 years up to this level. It's the most, state-of-the-art campus with world-class facilities that we could build within this short time. And not only that, we have also built it to the best of the quality. A testimony of that is last year, Ropar's flood, which was a terrible one. Probably that happens once in 50 or 100 years. Our newly built buildings were underwater, but the damage was almost nothing. That shows the quality with which we built this whole campus. But how did it happen? Let me explain to you what made such a sprawling campus to be built in this remote corner of the country. And that is what I will tell. Three factors worked here. First, I must thank the Ministry of Education, which was previously known as Ministry of Human Resource Development. They have been so forthcoming. The resources were never a constraint. Whenever I went to Delhi, I made additional secretary, I made secretary, I made the minister himself. And whenever I talked about the speed at which I am building this campus, I got only one assurance. Das saab, aap banate jaiye, paiso ka kabhi koi kami nahi hoga. And that's what happened. But if I say that ministry only provided money, that will be very unfair. In fact, the kind of monitoring which came from the ministry is really amazing. We had video meeting about the progress of IITs every month, where CPWD's headquarters was present, and we kept on discussing about the difficulties and how to overcome them. And these monthly meetings, and time to time, even the people from the ministry came here, saw the progress physically, and that created the kind of enthusiasm which brought it forward. But at this point of time, I must also congratulate CPWD. Quite often, we see negative things that government departments do not work. But for IIT Ropar, I would say it's an example. The speed, the concern for quality, and the concern for the whole, campus to come up to the level that it has come today was amazing from CPWD side. I will particularly mention two people, Mr. Gopal Vashney and Mr. Gurbak Singh, who led this construction. I talked to them 12 o'clock at night, 1 o'clock at night, and they were ready to come at the dead of night to the campus if there is a problem, if there is a criticality.
With this kind of a cohesion between the institute and the CPWD, we work together. We never thought that CPWD is another concern to whom we have given contract. We thought we are the part of a family, and for which we created something called a project monitoring group. This group consisted of not only CPWD and us, but we brought experts from the entire country. And every 15 days, we were holding meeting. 88 meetings of the project monitoring group has taken place till today. And we were going to every building, solving every problem on the ground. And the result of that is this amazing piece of architecture and scientific endeavor, which has come out here. In fact, people are coming today to see just the campus of IIT Ropat. But my dear friend, did we just build a campus? Did we just build few buildings? No, sir. We built an institute. And it is evident from two things. One is the growth, another is the quality of the institute. If you want to look at the growth, 5 years back, we were 600 odd students. Today, we are 2,400 students. 5 years back, we were 60 odd faculty members. Today, we are 180 faculty members. 5 years back, we had only 3 undergraduate courses running. Today, 7 undergraduate courses running. And not only that, 5 years back, we had 1 engineering postgraduate course. Today, we are running 11 engineering postgraduate courses. This tremendous growth which has taken place during this time is a testimony that we didn't build only a campus, but we built an institution. But my dear friends, did we just expand in number? No, that's also not true. We excelled in quality, and a testimony of that is our ranking. International ranking, in Times Higher Education ranking, we are just behind IISc Bangalore, the second in the country. We got Asian ranking, we got new emerging universities ranking, and the 25th ranking among engineering institutions nationally in the NIRF is also not really our performance. In fact, because we expanded very fast in the last 5 years, our results are yet to come. And I am telling you, I am promising you, 3-4 years from now, IIT Ropat will be one of the first 6 or 7 institutes of the country, because our results have just started coming, which I can see. So, my dear friends, we are building an institute. How did you do that? What was the secret of this tremendous success of IIT Ropat in recent times? It's just one. 5 years back, we decided to set a strategic plan for IIT Ropat. With the help of an IIM, we set this strategic plan. And what were the key points of this plan? Those are our missions. Contribution to knowledge, contribution to society, and contribution to the nation. What does it mean? Are these just jargons? No, not at all. Contribution to knowledge means we told to ourselves, we don't want to see how many papers are published from here. We want to see what quality of the papers are published. And the testimony of that, the proof of that, in Times Higher Education, when they considered citations of the paper, that is quality of education, IIT Ropat came out number one, my dear friend, not in the country, but in the world. We got 100 out of 100 in citations. No other institutions got it. And so, we considered that quality and the impact of research is more important than the volume of research which is done, which is the first point, which is contribution to knowledge. Then comes contribution to society. You see, in IIT Ropat probably is the only institute in which we introduced a new curriculum in which the students of second year, for one full year, they have to do one subject, one project, which they cannot do here. They have to go out, they have to go to the village, they have to understand the problems of the people, come back and try to solve them. Whether they can solve or not, we want to create those citizens who will be concerned about the problems of this country. We want to create citizens, engineers, technologists,
who will not look for a job in New York? Who will be looking to do something for the nation? The other thing, if you look at recently, the Department of Science and Technology, DST, gave 17, you know, ICPS, cyber physical system on artificial intelligence and all that, 17 hubs to different institutions. IIT Ropar also got one hub, 110 crores of rupees. But what is important, IIT Ropar didn't get it for any other cyber physical system, but we wanted a cyber physical system for agriculture and water. We want to help the farmers of Punjab, farmers of Haryana, farmers of Himachal, so that, you know, we can go towards the modern farming regimes. So this is what is a testimony that our second thing, that contribution to the society, is fulfilled. Finally, contribution to the nation. IIT Ropar directly connected to the defense. We have run courses, artificial intelligence courses for defense. Our first professor of practice is General PM Bali, who was the commandant in the Doklam standoff. We have made him the first professor of practice. We are having, you know, with the Army Design Bureau, we are taking a lead in creating aerospace hub in this region of the country. And along with that, you look at the amount of innovation that has taken place during this COVID crisis in IIT Ropar. IIT Ropar thinks that, you know, contribution to the nation is the highest one. Finally, I would like to tell, if anybody asks that with all these achievements, am I happy? No. I am not happy. I am not contented because I have a dream. I have a dream that this will not become only the best institute of the country. I have a dream that this will become one of the top institutes of the world. Within 25 years, if NTU in Singapore can become one of the top 10 institutes of the world, why not IIT Ropar? Why not? I have a dream that our people will get Nobel Prize. Why don't have a dream that we will solve the problems of water, agriculture, the problems of industries of this region and the nation, the problems of our defense forces that IIT Ropar will do? Why don't I dream that? We have to dream it, and we all collectively dream it, because as APJ Abdul Kalam once said, dream is not something which we see in sleep. Dream is something which doesn't allow us to sleep. And we will not sleep. IIT Ropar's students, faculty, you come 12 o'clock at night, 1 o'clock at night, you will see the labs, the lights are on, the students are walking. This is the kind of enthusiasm that we have developed. And with this, I am absolutely sure, in the coming days, IIT Ropar will not only emerge as a global destination for education, the Nalanda and the Takshila of new times, but IIT Ropar will be one to which everybody will show this is an institution which is contributing to the nation. Thank you very much. Bande Mataram, Jai Hind, Bharat Mata Ki Jai. धन्यवाद निदेशक महोदय. अब मैं आईटी सेक्शन से अनुरोध करती हूं कि वे आईआईटी रोपड़ के नवनिर्मित परिसर का वीडियो दिखाने की कृपा करें. Thank you.
अब मैं डीन योजना प्रोफेसर जे एस सांभी जी से अनुरोध करती हूँ कि वे इस कार्यक्रम के विशेष अतिथि माननीय शिक्षा राज्य मंत्री का संक्षिप्त परिचय हम सभी को दें। Honor to introduce Shri Sanjay Dhotre ji, Honorable Union Minister of State for Education, Government of India, an engineer by training, a practicing agriculturist and industrialist, Mr. Sanjay Dhotre has remained active in social and political life for last four decades. He has been public representative, making his mark at all the important positions held in fields ranging from academics to agriculture to new age technology. He has keen interest to bring changes in the life of a common man by transforming agriculture in every possible way. He himself is an engineer and did his graduation in Bachelor of Engineering in Mechanical, along with his active career in politics since 1999. He is also holding various positions, as he is Vice Chairman, Maharashtra Council of Agriculture, Education and Research, President, Akola Engineers and Architects Association, Vice President, Sinchai Sahyog, Akola, and Director, Maharashtra State Seeds Corporation Limited. He has special interest in infrastructure development in rural and semi-urban areas, water conservation, organic farming, yoga, personality development, spirituality, and reading. He has been conferred with Maharashtra Government Industry Award for Excellence Performance in 1987 and late Shri Vasantrao Naik Memorial Award for Outstanding Work in Agricultural Sector. Sir, we wholeheartedly welcome you on this occasion. Khareji, Director of IIT Roper, Professor Sarit Kumar Das, Deans of various Department, Registrar of IIT Roper, Alumni of IIT Roper, faculty members, staff, and my dear students, ladies and gentlemen, it's indeed a matter of great joy for me to attend this function virtually. This is a momentous occasion. This day will be etched forever in institutional memory of IIT Roper. When the institution is shifting to its permanent campus in its own building, the academic institutions must have the best of the infrastructure. Creation and upgradation of physical infrastructure in the academic institutions has been a priority for our government. I congratulate and extend my greetings to all you. I am sure that this occasion will further inspire the students and professors of IIT Roper. I am sure it will boost your self-confidence and institutional confidence too, and this will be reflected in all future endeavors of this excellent institute. Among the next generation IITs, IIT Roper is surging fast thanks to the dedication and hard work of faculty, staff, and students. I have seen the institution is progressing with the clear vision of excellence and holistic growth since its inception. The unique curriculum combining the subjects of science, technology, and humanities makes it uniquely multidisciplinary. Friends, the pursuit of excellence never stops. It is an ever-continuing process. As a young IIT, you are very uniquely positioned. On one hand, you have your elder peers to emulate, the first generation IITs who have proved themselves long ago and continue to achieve new heights in the present era. You can learn from their experience. On the other hand, you can very well set your peace looking around the newer quality institutions across the world and to take IIT Roper to the top league of world-class institutions. This path essentially goes through the trinity of quality,
equity and professionalism. Focus on research must be continued and increased further. Our faculty members must have access to the state-of-the-art laboratories and other facilities. They must have access to recent developments in their field of studies. They should try to get themselves published in the top-class journals and across respected platforms. Students must get the best learning experience. Liberal and appropriate use of modern technology should be encouraged. To support such work and take it further, an enabling and supportive ecosystem is also essential. Through the National Education Policy 2020, we have exactly done that. Under the able leadership of our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, and our visionary Education Minister, respected Dr. Ramesh Pokhriyal Nishank ji, the government has approved the National Education Policy 2020, which is most comprehensive, transformational, and futuristic policy document in educational history of this country. Critical thinking, experiential learning, flexible entry and exit, focus on life skills, multidisciplinary approach, academic bank of credit, light but tight regulation, National Research Foundation are many such features that will radically transform our education system. My dear friends, the world and India too is changing at much faster pace, thanks to the innovations happening in every field of economy and life. Young innovators have changed the face of technology-enabled economy. Especially in the recent years, the Digital India campaign launched by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji has unleashed a wave of innovations in technology field. The vibrant startup ecosystem is being built on solid foundation of innovation culture. To make our nation Atmanirbhar, we need to have broader and diversified innovation culture in our higher educational institutions. Along with the traditional and new technology, important fields like agriculture, environment, health also require the attention of young innovative minds. I urge you to encourage them to think about the innovations that can reduce the farming cost and maximize the gains for our farmer. While protecting the quality of soil, water, air and environment, let the students think about existing problems in various fields and also even in the nearby locality and try to develop innovative, affordable solutions with the help of technology. Collaborate with other like-minded institutions for exchange of ideas. Involve industry leaders, venture capitalists, and give the students the much required insight from the experienced mind. I am sure that you all will work in this field also. Quality higher education is bedrock of nation building and engine of national productivity. Apart from academic excellence, the top class education institutes play a big role in bringing out the best in every student and ensure his or her overall development. Therefore, I believe that apart from setting highest standards in academic excellence, it is also important to expand the role outside the academic sphere. This may include mentoring of other educational institutions in the neighborhood, in improving their academic excellence. You may also think of sharing your experiences with other government, non-government institutions to help them deliver their services in more effective manner, or to help the local community to address other problems like environmental degradation, energy security, reducing input cost in farming, or say helping MSMEs, etc. This on the one hand will bring the academics closer to the real world issues, and on the other hand will actively encourage the students
to put their brain and energy into such issues, making them active agents in building new India. We want our top class students to explore the avenues within India. India needs them. Our focus is on stay in India, study in India. Our focus is on make in India and make for world. This will help us in making a truly Atmanirbhar Bharat as envisioned by our Prime Minister, Adarniya Shri Narendra Modi ji. I am sure that the bright students and top class academic leadership at IIT Ropar will definitely work in this direction. With these words, I once again congratulate the members of IIT Ropar, my best wishes to all your future endeavor. Once again, thanks to all. Namaste, Jai Hind, Jai Bharat. धन्यवाद मंत्री महोदय. मैं समारोह के मुख्य अतिथि महोदय श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी, माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री भारत सरकार से सादर निवेदन करती हूं कि वे भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ परिसर का उद्घाटन कर इसे राष्ट्र को समर्पित कर हम सभी को उपकृत करें. अब मैं डीन औद्योगिक परामर्शी प्रायोजित अनुसंधान एवं उद्योग संपर्क प्रोफेसर हरप्रीत सिंह जी से अनुरोध करती हूं कि वे इस समारोह के मुख्य अतिथि श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी, माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री महोदय का संक्षिप्त परिचय हम सभी को दें. हमारे देश में शिक्षा मंत्री के पद पर श्री मौलाना अबुल कलाम आजाद, श्री फखरुद्दीन अली अहमद, श्री बीपी सिंह, श्री अर्जुन सिंह, भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी, श्री मुरली मनोहर जोशी जैसे अत्यंत प्रभावी व्यक्तित्व वाले राजनीतिक कार्य कर चुके हैं. इस पद पर आसीन व्यक्ति न सिर्फ राजनीति में बल्कि शिक्षा एवं संस्कृति में गहरी रुचि रखने वाला होना चाहिए. इस समय इस पद पर माननीय डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी का चुनाव हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने बहुत सोच विचार कर किया है. डॉक्टर निशंक 1991 में कर्णप्रयाग में पहली बार उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए. उसके बाद लगातार दो बार 1993 और 1996 में फिर से विधानसभा सदस्य निर्वाचित हुए. उसके बाद उन्होंने 1997 में पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त किया. उन्हें उत्तराचल विकास विभाग का मंत्री बनाया गया और 1998 में उन्हें संस्कृति एवं धर्मसभ मंत्रालय का कार्यभार दिया गया. डॉक्टर निशंक की उत्कृष्ट नेतृत्व क्षमता को देखते हुए 2000 में जब पहली बार उत्तराखंड की अलग सरकार बनी तब एक बार फिर उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दी गई. उन्हें वित्त, ग्राम विकास, चिकित्सा सहित 12 विभागों का कैबिनेट मंत्री बनाया गया. इसके बाद माननीय निशंक जी मार्च 2007 से लेकर जून 2009 तक उत्तराखंड सरकार में चिकित्सा, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण, आयुष, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के कैबिनेट मंत्री रहे. जून में ही डॉक्टर निशंक को उत्तराखंड का मुख्यमंत्री बनाया गया और वे इस पद पर 2011 तक बने रहे. वह उत्तराखंड के पांचवें मुख्यमंत्री रहे. 2011 में मुख्यमंत्री पद से हटने के बाद उन्हें संगठन की जिम्मेदारी दी गई. उन्हें भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया और इस पद पर वो 2013 तक रहे. इसके बाद 2014 में डॉक्टर निशंक ने कांग्रेस के कदावर नेता और उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री श्री हरीश रावत को हराकर हरिद्वार लोकसभा से पार्टी को जीत दिलाई.
तब से लेकर 2019 तक वह लोकसभा की सरकारी आश्वासन समिति के सभापति के पद पर भी रहे। माननीय मंत्री जी के सम्मान में मॉरिशस के प्रधानमंत्री ने कहा था कि डॉक्टर निशंक दुनिया के पहले ऐसे राजनीतिक हैं जिन्हें राजनीति, साहित्य और संस्कृति का एक समागम देखने को मिलता है। एक बेहद परिवार से आने वाले हमारे माननीय मंत्री जी की शिक्षा के प्रति रुचि इस बात से भी जाहिर होती है कि वो पढ़ने के लिए 7 किलोमीटर लंबे कठिन पहाड़ी रास्तों को पार करते थे। डॉक्टर निशंक ना सिर्फ एक कुशल राजनीतिक हैं बल्कि एक समर्थ लेखक भी हैं। सक्रिय राजनीति में रहते हुए भी लेखन का काम जारी रखा और वो 75 से ज़्यादा बुक्स लिख चुके हैं जो पूरी दुनिया और भारत में 10 से ज़्यादा भाषाओं में प्रकाशित हुई है। इन 75 किताबों में काव्य एवं कथा संग्रह शामिल हैं और उसमें से बहुत सी रचनाओं का अंग्रेजी, तमिल, तेलुगु, मराठी, जर्मन, फ्रेंच आदि कई भाषाओं में अनुवाद हो चुका है। डॉक्टर निशंक द्वारा रचित पहला काव्य संग्रह समर्पण 1993 में प्रकाशित हुआ था जिसका लोकार्पण पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी ने किया था। माननीय मंत्री जी की पुस्तकों का अनावरण पूर्व राष्ट्रपति भारत रत्न डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम सहित पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी, पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी जैसे सम्मानित राजनीतिकों ने भी किया एवं मंत्री जी की रचनाओं को सराहा है। एक बार पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी जो कि स्वयं साहित्य की और कविताओं की बहुत अच्छी समझ रखते हैं ने एक समारोह के दौरान माननीय मंत्री जी की प्रशंसा करते हुए कहा था कि शायद ही दुनिया में ऐसा कोई राजनीतिक हो जो राजनीति और साहित्य दोनों में एक साथ सक्रिय हो। डॉक्टर निशंक देश के पहले ऐसे शिक्षा मंत्री हैं जिनकी 25 से ज़्यादा रचनाओं पर शोध चल रहा है और छात्र PhD एवं DLED के थीसिस तैयार कर रहे हैं। निशंक जी पर 7 शोध और 7 लघु शोध भी हो चुके हैं जबकि 10 शोध और 2 LLT अभी चल रहे हैं। शिक्षा मंत्रालय जैसा अहम मंत्रालय संभालने वाले श्री निशंक पहले ऐसे शिक्षा मंत्री हैं जिन्हें ना सिर्फ अपने देश में बल्कि विदेशों में भी सम्मान मिला है। यहाँ एक और माननीय मंत्री जी को भूटान, युगांडा, नेपाल और मॉरिशस के प्रधानमंत्रियों द्वारा सम्मान मिला है। वहीं उनको साहित्यिक कला के लिए UAE, दक्षिण अफ्रीका, बेल्जियम, यूक्रेन, इंडोनेशिया, जापान और थाईलैंड में भी सम्मानित किया जा चुका है। देश के महत्वपूर्ण मंत्रालयों में से एक की कमान संभालने एवं देश विदेशों में सम्मानित होने के बावजूद भी माननीय डॉक्टर निशंक मृदुभाषी हैं और साथ साथ ही बहुत ही सरल अस्तित्व और व्यक्तित्व के धनी हैं और इतनों सालों की कड़ी मेहनत के बावजूद आज भी स्वयं को देश सेवा के लिए तत्पर रखते हैं और पूरे दिन में सिर्फ 4 से 5 घंटे ही विश्राम करते हैं। धन्यवाद। जय हिंद। धन्यवाद महोदय। मैं समारोह के मुख्य अतिथि श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी, माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री भारत सरकार को अपने आशीर्वचनों से हमें संबोधित करने हेतु सादर आमंत्रित करती हूँ। मेरे अनन्य सहयोगी और भारत सरकार में शिक्षा राज्य मंत्री आदरणीय संजय धोत्रे जी, हमारे सचिव उच्च शिक्षा श्री अमित खरे जी, अपर सचिव श्री राकेश रंजन जी, इस IIT रोपड़ के यशस्वी निदेशक प्रोफेसर सरित कुमार दास जी, कुलसचिव रविंद्र कुमार जी, प्रोफेसर PK रैना प्रभारी अधिष्ठाता, प्रोफेसर जावेद आगरेवाला अधिष्ठाता अनुसंधान, प्रोफेसर दीपक कश्यप अधिष्ठाता संकाय मामले और प्रशासन, प्रोफेसर हरप्रीत सिंह जी अधिष्ठाता औद्योगिकी परामर्शी,
आप प्रोफेसर राज छापड़ा अधिष्ठाता शैक्षणिक और प्रोफेसर जे एस सीएम हम भी अधिष्ठाता योजना सभी डीन सभी विभाग अध्यक्ष सभी फैकल्टी सभी मेरे छात्र छात्राओं और जो हमारे से जुड़ रहे हैं आपके पूर्व छात्र भी होंगे और उनके अभिभावक भी होंगे और इस रोपड़ आईआईटी परिवार के सभी सदस्यगण, मैं ऐसे अवसर पर जबकि हम एक ऐसे समय में एकत्रित हो रहे हैं जब हम खुशी का इजहार कर रहे हैं, हम एक अपने ऐसे ऐतिहासिक भवन परिसर के उद्घाटन के लिए यहाँ एकत्रित हुए हैं जहाँ ऐसे प्रतिभाओं का निर्माण होगा, तैयार होंगे जो न केवल मेरे रोपड़ का नाम ऊंचा करेंगे बल्कि मेरे देश में प्रखर तरीके से पूरे विश्व के स्थान पर भारत का नाम उजागर करेंगे और ऐसे परिसर जो भव्य प्रसन्न जिसका अभी आपने दर्शन कराया, मैं इस अवसर पर आप सभी को बहुत शुभकामना और बधाई देने के लिए आपके बीच आया हूँ। सतलज नदी के किनारे 500 एकड़ के विस्तृत भूखंड पर ये आपने स्थापित किया है और ये जो नया भव्य परिसर हमको अभी आपने दिखाया वो उस परिसर में जो 10 विभाग दो केंद्र में 2324 विद्यार्थी और 170 संकाय सदस्यों के साथ अपने ये 12 वर्ष पूर्ण करने वाला आईआईटी रोपड़ बहुत कम समय में अपनी प्रगति की छलांग को मार रहा है। इसके लिए मैं ये फैकल्टी जो मुझे दिखाई दे रही हैं और जो मुझको सुन रही हैं, यदि इसका कोई सबसे बड़ा श्रेय जाता है तो निदेशकों के दोनों निदेशक और वहाँ की फैकल्टी को जाता है, मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ, मैं शुभकामना देना चाहता हूँ यहाँ की संपूर्ण फैकल्टी को। मुझे लगता है कि जैसे सुपर एकेडमिक ब्लॉक सेंट्रल लाइब्रेरी ऑडिटोरियम बहुत सारा भी दिखा रहे थे, बहुत अद्भुत तरीके से नए विजन के साथ आपने इसको एक स्थायित्व भवन आप लेकर के आए हैं और मुझे इस बात की भी खुशी है कि इस यंग आईआईटीज ने, जब मैं सभी आईआईटीज के बारे में विश्लेषण करता हूं तो कम समय में प्रगति करने वाले आईआईटीज में इसका नाम आता है और उसने अपना स्थान बनाया है, चाहे एनआईआरएफ रैंकिंग में यदि टोटल में देखेंगे तो 39 स्थानों पर इसने अपने को स्थापित किया और इंजीनियरिंग में ये 25वें स्थान पर आया है और मुझे इस बात की भी खुशी है कि वर्ल्ड रैंकिंग में भी ये बहुत तेजी से, पहले तो 2013 से पहले तो हमारे कोई संस्थान रहते ही नहीं थे, अब हमारे वर्ल्ड रैंकिंग में भी तेजी से हमारे संस्थान आने लगे हैं और इसने भी 500 के अंदर 400 के अंदर अपना स्थान स्थापित किया है। मेरे लिए खुशी का विषय है और दी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 में भी इसने 47वां स्थान प्राप्त किया है और प्रोफेसर सरित ने कहा है कि हम आगे 5 और 6 स्थान पर ला करके ये हमारा संकल्प है। मैं उस संकल्प के लिए मैं आपको और आपकी पूरी टीम को बहुत बधाई देना चाहता हूँ, शुभकामना देना चाहता हूँ कि ये संकल्प आपका पूरा हो। मुझे बहुत खुशी है कि जो आईआईटी रोपड़ गुणवत्ता में तमाम विभिन्नता में की तमाम प्रतियोगिताओं में जो नित नए अनुसंधानों के क्षेत्र में लगातार काम कर रहा है और उच्च गुणवत्ता पूर्वक तकनीकी और वैज्ञानिक शिक्षा को दे रहा है, ये जैसे संस्थान ज्ञान के प्रति योगदान, समाज के प्रति योगदान और राष्ट्र के प्रति, ये ज्ञान समाज राष्ट्र और वो तभी दे सकता है कोई पहले अपने आप में एक योद्धा की तरह खड़ा हो कोई, और उस योद्धा को तैयार करने वाले पहले योद्धा हैं कि नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि जो मेरे सामने बैठे हैं, जो सुन रहे हैं वहाँ के सभी फैकल्टी, मैं उनको एक अच्छा योद्धा मानता हूँ क्योंकि मैं अभी देख रहा था और जो बीच में जब मेरे देश में क्या पूरी दुनिया कोरोना के महासंकट से होकर के गुजर रही थी और तब मेरे देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि
नौजवानों, इस चुनौती भरे समय में, संकट के समय में आप क्या कर सकते हैं, तो मुझे खुशी है कि मेरे आईआईटी के छात्रों ने और अध्यापकों ने, जब लोग अपने घरों में रहे होंगे तब ये प्रयोगशालाओं में रात और दिन खप करके और शोध और अनुसंधान कर रहे थे। मुझे खुशी है कि जब मैं एक नजर डालता हूँ अपने रोपड़ की ओर, तो चाहे वो नेगेटिव प्रेशर रूम के निर्माण का विषय रहा हो, चाहे नेगेटिव प्रेशर रुग्ण वाहिका का विषय रहा हो, और चाहे अद्वितीय यूवीजीआई आधारित कक्ष कीटाणु शोधन उपकरण का निर्माण का विषय रहा हो, और चाहे मेडी सारथी और कृत्रिम बुद्धिमत्ता शक्ति चालित ट्रॉली का विषय रहा हो, और चाहे वो रोपड़ द्वारा स्वास्थ्य कर्मियों हेतु तमाम प्रकार के यूनिटों को विकास का, काफी लंबी सूची आपने तैयार की। मैं इसकी आपको बधाई देना चाहता हूं कि आपने ये साबित किया है कि यदि देश संकट से गुजरता है और चुनौती होती है, तो चुनौती का मुकाबला करने के लिए मेरे आईआईटी रोपड़ जैसे अभी खड़ा है, ताकत के साथ खड़ा है। मैं शुभकामना बधाई देता हूं आपको, आपकी पूरी टीम को, आपके छात्रों को भी। भारत सरकार ने, जैसे कि अभी आप भी चर्चा कर रहे थे और मेरे सहयोगी मंत्री जी ने कहा है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 21वीं सदी के स्वर्णिम भारत की परिकल्पना की है। ऐसा भारत जो स्वच्छ भारत होगा, स्वस्थ भारत होगा, सुंदर भारत होगा, समृद्ध भारत होगा, सशक्त भारत होगा, श्रेष्ठ भारत होगा और एक भारत होगा। ऐसा भारत जो श्रेष्ठ भारत होगा, 21वीं सदी का जो स्वर्णिम भारत होगा, उसका जो रास्ता है, एक रास्ता उसका मेक इन इंडिया, डिजिटल इंडिया, स्किल इंडिया, स्टार्टअप और स्टैंडअप से होकर के गुजरता है। लेकिन उस गुजरने वाले रास्ते की आधारशिला हमारी नई शिक्षा नीति, जो बहुत लंबे समय के बाद आई है, और वो 2020 की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है वो उसकी आधारशिला बनेगी। और मैं प्रोफेसर सरित की इस बात से सहमत हूं और इस बात को बार बार याद दिलाने की जरूरत है अपनी पीढ़ी को भी, अपने लोगों को भी, अपने प्रतिभाशाली लोगों को भी, अभी अपने वैज्ञानिकों को भी, अपने तकनीशियनों को भी। मेरा देश भारत क्या है? वो भारत जिसकी आपने चर्चा की, जब तक्षशिला, नालंदा और विक्रमशिला जैसे विश्वविद्यालय इस देश के अंदर थे, तब दुनिया में कौन सा विश्वविद्यालय था? हमारे यहाँ एक उक्ति कही जाती थी, ये तद देश प्रसूत से सकाशाद्र जन्मना स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरन पृथ्व्यम सर्व मानव। अरे पूरी पृथ्वी के लोग तो हमारे से आकर के सीखते थे, ज्ञान हो, विज्ञान हो, अनुसंधान हो, किस क्षेत्र में हम पीछे थे? कहीं भी हम पीछे नहीं थे, पूरी दुनिया की लीडरशिप हमने की। और मैं सोचता हूं कि आज दुनिया इस बात को लेकर के जानती है कि क्या सुश्रुत शल्य चिकित्सा का जनक इसी धरती पर पैदा हुआ था, तब कौन था दुनिया में? आयुषोवेद, आयुर्वेद कहने वाला वो चरक संहिता आज पूरी दुनिया आयुर्वेद के पीछे आकर के खड़ी है। ये योग, योग के पीछे आज 197 देश, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जब विश्व पलक पर इस बात को कहते हैं कि हाँ, हम मानववादी दृष्टिकोण का देश हैं, भारत विश्व बंधुत्व की बात करता है, भारत ने जहाँ एक और अयम निजा परोवती गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तू वसुधैव कुटुंब कम, पूरी वसुधा को अपना परिवार माना है। हम वो लोग नहीं, हम पाश्चात्य के उस होड़ में जाने वाले नहीं जो पूरी दुनिया को, पूरे विश्व को एक मार्केट मानते हैं, लेकिन वो बाजार मानते हैं विश्व को, और हम परिवार मानते हैं। बहुत अंतर है, क्योंकि हम महसूस करते हैं परिवार में प्यार होता है और बाजार में केवल व्यापार होता है। हम व्यापार नहीं, प्यार के साथ पूरी दुनिया को समेट करके आगे बढ़ाना चाहते हैं। हम असतोमा सदगमय की बात करते हैं, हम तमसोमा ज्योतिर्गमय की बात करते हैं, हम अंधकार को चीकर प्रकाश की ओर जाना चाहते हैं, हम लोग सब मिलकर के करना चाहते हैं। ओम सहना भवतु सहनो मनस्तु सहवीर्यम करवावे, हम हर काम मिलकर के करेंगे। और इसीलिए तो कहा है, अरुण यहाँ मधुमेह देश हमारा, जहां पहुंच अनजान क्षिति, इसको मिलता है एक सहारा। पूरी दुनिया के लोगों का हमने सहारा दिया है। काम छोटे हैं, न विचार में छोटे हैं, न प्रखरता में छोटे हैं, न विज्ञान में छोटे हैं। ये मेरा नागार्जुन, रसायन शास्त्री नागार्जुन से बड़ा उस समय कौन रसायन शास्त्री लड़ा होगा? ये आर्यभट्ट इस धरती ने दिया है, आर्यभट्ट गणितज्ञ आर्यभट्ट, ये भास्कराचार्य जो दुनिया का सबसे शिखर वैज्ञानिकों में रहा है, जो ज्योतिष विज्ञान सहित और गणित तमाम विधाओं में जिसने क्या भाषा विज्ञान में पाणिनि से बड़ा दुनिया में कौन हुआ है? और इसलिए मैं इसलिए याद दिलाना चाहता हूं, चाहे बौद्धा बौद्धायन हो, तमाम जितने भी हमारे लिए लोग रहे हैं, ऋषि कर्णाद,
अणु और परमाणु की विश्लेषण करने वाला ऋषि कर्णाद, उस समय के ऋषि कर्णाद, हमारे पास क्या नहीं है। हाँ, इतना जरूर हुआ है कि देश गुलामी की जंजीरों में जकड़ा, हमारे साथ छल कपट हुआ, हमको हमारी जड़ों से काट दिया गया, अलग करने की कोशिश हुई है। क्योंकि लॉर्ड मैकाले की शिक्षा नीति जब शुरू हुई थी, जिस दिन लॉर्ड मैकाले इस देश में आया, उस समय मेरे देश में 97% साक्षरता थी। लेकिन लॉर्ड मैकाले के आने के बाद जिस तरीके से देश को उसकी जड़ों से दूर करने की कोशिश हुई, हमको हमारी पीढ़ी को पूरी तरीके से मन मस्तिष्क को बदलने की कोशिश हुई, हमारी संस्कृति, हमारी शिक्षा और हमारे परिवेश को हमारी जड़ों से दूर करने की कोशिश हुई है, मुझे उस पीछे को नहीं जाना है। और मैं सोचता हूँ पीछे जाना भी नहीं चाहिए, हाँ आगे बढ़ने के लिए पीछे जरूर सोचना चाहिए। और इसलिए प्रोफेसर सरित, जो आपने कहा है, इसको बार बार याद दिलाने की जरूरत है। आगे छलांग मारने के लिए, हम विश्व की नकल करने के लिए नहीं, विश्व में एक कदम आगे बढ़ करके, और जो देश हमेशा लीडरशिप देता रहा है वो देश खड़ा करना है। ये जिस विश्व गुरु भारत की आप बात कर रहे हैं, जो विश्व गुरु भारत था, जो विश्व गुरु भारत है और जो विश्व गुरु भारत रहेगा, आज भी हम ही लीडरशिप करेंगे विश्व में, इसलिए कि हमारे पास सब कुछ है। और ऐसा नहीं कि आज की दिनांक में भले ही कुछ लोगों ने अपने को हीन भावना से अंकित किया होगा, लेकिन मैं तो पीछे के एक साल डेढ़ साल से देख रहा हूं, मेरे IITs, ISR, NITs, विश्वविद्यालय, IIM, कैसी प्रतिभाएं हैं हमारे यहाँ। और यदि ये विदेश की ही शिक्षा बहुत अच्छी थी तो मैं पूछना चाहता हूँ, अमेरिका की और दुनिया की जो शीर्ष कंपनी है, चाहे माइक्रोसॉफ्ट हो चाहे गूगल जैसी कंपनियों में यदि CEO है, तो मेरे IIT से पढ़ा, हिंदुस्तान के धरती से गया, आज विश्व में उनकी लीडरशिप दे रहा है। तो कहाँ हमारी शिक्षा कहाँ कमजोर है शिक्षा, ऐसा नहीं है। और आज भी मेरा सामर्थ्य है, यदि आज ये रोपड़ 1000 करोड़ की लागत से इस भव्य भवन को तैयार कर रहा है, इसकी आधारशिला कर रहा है, और यदि आज आसियान देशों के 1000 से भी अधिक बच्चे आप भारत की IITs में अनुसंधान करने के लिए आएंगे, यदि हमने स्टडी इन इंडिया कहा है, जिसमें पूरी दुनिया के लोग अब हमारे देश में पढ़ने के लिए आएंगे, और 50,000 से भी अधिक जिसके रजिस्ट्रेशन हो गए थे, यदि ये कोविड का संकट नहीं आता तो शायद लोगों में किस सीमा तक की उत्सुकता है हिंदुस्तान में आकर के पढ़ने की। और इसलिए हम स्टडी इन इंडिया को ब्रांडिंग करेंगे, पूरी दुनिया के लोगों को बुलाएंगे। अभी तो नई शिक्षा नीति में हमने पूरा मैदान खोला है, अंतरराष्ट्रीय फलक पर आपने देखा कि देश के आजादी के बाद आने वाली ये जो नई शिक्षा नीति आई है, पूरे देश में उल्लास का माहौल है, उत्साह का माहौल है, ऐसा लगता है कि देश अंगड़ाई ले रहा, तेजी से बदलता। ये 99% लोगों ने इसको बहुत न केवल सराहा है बल्कि उत्सव के रूप में लिया है। लोग चाहते थे, जब हम मातृभाषा में शिक्षा की बात को लेकर आए, लोगों ने कहा बहुत सारा विरोध हो सकता है, क्यों विरोध हो सकता है, आखिर अपनी मातृभाषा में अपने बच्चों को पढ़ाना चाहता हूं, कौन विरोध करना चाहता है, अपनी मातृभाषा में ही तो ज्यादा अभिव्यक्ति हो सकती है। या हमारे वैज्ञानिकों ने कहा, विशेषज्ञों ने कहा, हमारी यूनेस्को तो लगातार इस बात को चर्चा करता रहा है कि अपना बच्चा जिस अपनी भाषा में, मातृभाषा में जितनी वो बाहर अभिव्यक्ति कर सकता है, वो दूसरी भाषा में सीख करके और थोपी हुई भाषा में नहीं कर सकता। और इसलिए ये जो भारत की खूबसूरत भाषाएं हैं, जो हमारे संविधान के अनुसूची 8 में हमको मिली है, चाहे तमिल है, तेलुगु है, मलयालम है, कन्नड़ है, गुजराती है, मराठी है, बंगाली है, उड़िया है, असमिया है, पंजाबी है, संस्कृत है, उर्दू है, हिंदी है, हमारी 22 खूबसूरत भाषाएं हैं। इनके अंदर ज्ञान है, विज्ञान है, अनुसंधान है, परंपराएं, हमारा जीवन है इन भाषाओं में, कैसे मरने देंगे हम अपनी देश की भाषा को। और फिर मैं उनसे आग्रह कर रहा हूं कि भाई, जिन्होंने अपनी मातृभाषा में शिक्षा दी है, चाहे इंजीनियरिंग हो, चाहे तकनीकी क्षेत्र हो, चाहे वैज्ञानिक क्षेत्र में, क्या ये जापान अपनी मातृभाषा में शिक्षा देता है, ये किसी से पीछे है? ये जर्मनी अपनी मातृभाषा में शिक्षा देता है, ये किसी से पीछे? ये अमेरिका अपनी मातृभाषा में शिक्षा देता है, ये किसी से पीछे? ये फ्रांस अपनी मातृभाषा में शिक्षा देता है, ये किसी से पीछे? और हमसे बाद में आजाद होने वाला इसराइल,
वो अपने ठेठ नीचे से लेकर के ऊपर तक अपनी मातृभाषा में शिक्षा देता है, क्या वो पीछे? तो फिर इस तरीके का तर्क देने वाले लोग, मैं उन पर दोष नहीं देता, क्योंकि सैकड़ों वर्षों की गुलामी ने हमको इतने थपेड़े पर लाकर के क्या क्या, अभी हम उससे ऊपर ही नहीं उठ रहे। लेकिन मैं आह्वान करना चाहता हूं नौजवानों, यदि मेरी बात को आप सुन रहे हैं, ये अवसर है हिंदुस्तान को खड़ा करने का, देश अंगड़ाई ले रहा है, नई शिक्षा नीति इन तमाम परिवर्तन और संभावनाओं को लेकर के आई है, हम पूरा मैदान खाली करेंगे। हम यदि तीन वर्ष के फाइव प्लस थ्री प्लस फाइव टेन प्लस टू को हटा दिया, और चाहे वो अनुसंधान के क्षेत्र में हो, हम नीचे बेसिक शिक्षा से लेकर, बल्कि उससे भी पीछे नीचे आंगनबाड़ी से लेकर के और श्रेष्ठता तक अंतरराष्ट्रीय स्तर तक, और ऐसा नहीं कि इस समय भी हम शोध और अनुसंधान में आगे नहीं है, शोध और अनुसंधान में आज भी हम स्ट्राइड के तहत 127 दुनिया के शीर्ष विश्वविद्यालयों के साथ हम अनुसंधान कर रहे हैं। हम स्ट्राइड स्पार्क के तहत जहां पूरी दुनिया के देशों के साथ करें, वहां स्ट्राइड में अंतर विषय शोध भी करवा रहे हैं, इम्प्रिंट है, इम्प्रेस है, प्रधानमंत्री फेलोशिप है, हम तमाम क्षेत्र में जा रहे हैं। और अब जो नई शिक्षा नीति आई है, क्योंकि हरित जी ने जिस बात को कहा मैं सहमत हूं कि अभी हमारा आवश्यकता है, मैं जब समीक्षा करता हूं कि क्यूएस रैंकिंग में टाइम्स रैंकिंग में हमारी संस्था क्यों नहीं आ पा रही है, कठिनाई क्या कहा, कठिनाई बहुत जगह है, वो बहुत विशेष कठिनाई नहीं है, उन्होंने अपने तरीके के मानक बनाए, क्योंकि वो उनको हिंदुस्तान की धरती पर आकर के मानक बनाएंगे तो वो कहीं खड़े ही नहीं हो सकते, और अभी वो चेंज करेंगे। लेकिन लेकिन हम जहां कमजोर हैं वहां हम शोध और अनुसंधान में कमजोर हैं। अभी हमारे पास पेटेंट की कमी है, पीछे के 10 साल का जब मैं समीक्षा करता हूं दुनिया के देशों से अपने, तब मुझे लगता है क्यों अचानक 10 साल में तमाम रूस चीन जैसे देश बिल्कुल जो हमारे साथ साथ 10 साल 15 साल साथ साथ थे पहले, उन्होंने जंप मारा है, हमने कभी इस ओर ध्यान नहीं दिया है, पेटेंट की ओर ध्यान नहीं दिया, हमें शोध और अनुसंधान की ओर ध्यान नहीं दिया, हम पैकेज तक खड़े हो गए, हमको लगा हम बीकॉम बीटेक और एमटेक करने के बाद क्या अच्छा पैकेज मिल जाएगा, हम लोग उस होड़ में चले गए। आज जरूरत है इस होड़ को थोड़ा सा रोक करके शोध और अनुसंधान के क्षेत्र में काम करने की जरूरत है। मैं अपने युवाओं को मैं आह्वान करना चाहता हूं, ये चुनौती है आपके सामने, उस भारत की चुनौती जिसमें तमाम संभावनाएं हैं। अरे आज तो हम दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, इस देश में 1000 विश्वविद्यालय हैं, 45,000 डिग्री कॉलेज हैं, 1,09,00,000 से भी अधिक अध्यापक हैं, 15,00,000 स्कूल हैं, और कुल अमेरिका की जितनी जनसंख्या नहीं है 33,00,00,000 से भी अधिक छात्र और छात्राएं हैं, और ये भारत आगे 25 वर्षों तक यंग इंडिया रहने वाला है। क्या नहीं कर सकते हम लोग, सारे दुनिया को दिखा सकते हम, दूसरे से सीख करके नंबर एक नहीं हुआ जा सकता है, अपनी चीज पर ही कोई नंबर एक हो सकता है, और वो चीज हमारे पास है, जिन लोगों के पीछे के मैंने नाम लिए हैं। आज यदि जर्मनी 14-14, 15-15 विश्वविद्यालय संस्कृत के खोल रहा है, तो संस्कृत भाषा को पढ़ाने के लिए नहीं खोल रहा है, संस्कृत के अंदर जो शोध और अनुसंधान है, उसके जो ग्रंथ है, उसको शोध और अनुसंधान को करके पूरी दुनिया में नंबर एक पर जाने के लिए कर रहा है। हमारी संपदा को दुनिया पकड़ के लेकर जाती है, जब दुनिया कुछ बोलते तो हम इधर गुनगुनाना शुरू कर सकते हैं, करते हैं, नहीं अब ऐसा नहीं होगा। हमारे देश के प्रधानमंत्री में इच्छा शक्ति की कोई कमी नहीं है, और उन्होंने अभी कहा जब हम नई शिक्षा नीति को लेकर आए, मैं चट्टान की तरह खड़ा हूं, मेरे नौजवानों आगे बढ़ो, इस चुनौती को स्वीकार करो, मुझे भरोसा है भारत के नौजवानों पर, मैं अपने अध्यापकों पर, क्योंकि मैं अध्यापकों को मैं भी एक शिक्षक से लेकर के यहां तक आया हूं, और मैं जानता हूं कि एक शिक्षक में कितनी ताकत होती है, कुछ भी कर सकता है। और मैं कहना चाहता हूं अपने सभी फैकल्टी से कि चंद्रगुप्त तो बिखरे पड़े हैं, चाणक्य की जरूरत है, और इसलिए जिस पर भी आप हाथ रखेंगे और वह हीरा बन करके आपकी खुशबू को पूरी दुनिया में महका सकता है। जरूरत है थोड़ा सा जुनूनी मूड में आने की, और इसलिए मैं समझता हूं कि इसको बार बार याद दिलाने की जरूरत है, याद दिलाने की जरूरत है, जो चीज हमने खोई है, जो चीज हमारी है, हम उन जड़ों को हमने हरा भरा भी करना है, उनको खड़ा भी करना है। ये ठूंठ से जो खड़े होते हैं लोग, ठूंठ सा खड़ा यदि कोई हुआ,
तो जो ठूंठ सा खड़ा होता है जिसमें फल देने की ताकत नहीं है, क्षमता नहीं है, ना जो उसमें पत्ती होती है, ना हरियाली है, और एक छोटा सा हवा का झोंका भी उसको उखाड़ करके ले जाता है, क्योंकि उसकी जड़ें गहरी नहीं है और वो कुछ देने की ताकत नहीं रखता दूसरों को। हम कभी इस विचार पर नहीं रहे, हमको लगा हम छोटे हैं, लेकिन हम हरे पत्तों वाले हैं, ये फल फूल देने वाले उस वृक्ष की तरह जिसकी जड़ें गहरी हैं, तमाम आंधी और तूफान भी जिसको उखाड़ नहीं सकते हैं, वो पेड़ हैं हम। और इसलिए हिंदुस्तान का विचार समझना पड़ेगा, तभी तो ये विश्वगुरु रहा है। हम ताकत के साथ हम एक केवल केवल लकीर खींच करके हम विश्वगुरु नहीं रहे, हम ज्ञान विज्ञान अनुसंधान किस क्षेत्र में पीछे रहे हैं, और अभी भी हमारे ही पास है वो, जिसको दुनिया ले जा करके उस पर शोध अनुसंधान कर रही है, और जब वो कर देते तब हम कहते अच्छा अच्छा ये इस देश ने कहा है तब तो ठीक होगा। हमने कहा दुनिया के लोगों को, हम तो उदाहरण हम देंगे ना, उदाहरण हम बनेंगे ना, और वो वक्त आ गया। इसलिए मैं दबाव देकर के इस बात को कह रहा हूं, जोर देकर के मैं अपने नौजवानों से इस आग्रह को करना चाहता हूं। मैं देख रहा हूं एक डेढ़ साल में इस देश का वैभव मुझे दिखता है, और दुनिया को भी मैंने देखा है, और इसलिए पूरी दुनिया आज हमारे ऊपर निगाह लगाए हुए है, और इसलिए लगाए हुए कुछ दिखता है उनको हमसे, और इसलिए आज जो ये आपने ये आज उद्घाटन किया है मुझे बहुत खुशी है। आपने देख रहा हूं मैं कि तमाम स्कीमों के तहत आपने 2016 में भी टेक्नोलॉजी बिजनेस इंक्यूबेटर फाउंडेशन की स्थापना की, और इसलिए कई 5 स्टार्टअप शायद कंपनियां भी आपने मेजबानी कर रहे हैं इधर आपके पूर्व छात्रों में। मैं देख रहा था, मैंने कहा था इसकी सूची बनाओ, आप जरूर इन पूर्व छात्रों को एकत्रित करके और इनको बाकायदा इनकी सहभागिता लेनी चाहिए, उनको खुशी होगी। लेकिन अन्य अन्य सार्थक है, अर्पित जैन है, ईशान छाबरा है, योगेश अग्रवाल है, अंशुल गर्ग जैसे बहुत सारे छात्रों को मैंने देखा आपके, जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, पूरा देश का नाम दुनिया में फैला रहे हैं, ये हमारी पूंजी है। और इसलिए मुझे लगता है कि जो इनकी लीडरशिप में बहुत आगे हैं, मेरे जो छात्र पढ़ रहे हैं उनके लिए भी ये एक बहुत अच्छा वो हो सकते हैं। मैं दूसरी बात, जहां मैंने स्टडी इन इंडिया की बात की है, वहां मैं स्टे इन इंडिया की भी बात करना चाहता हूँ। इस देश से 7-8 लाख छात्र बाहर जा रहा है, आज विदेशों में पढ़ रहे 8 लाख छात्र, यहाँ का लगभग मैंने देखा कि 1.5 लाख करोड़ रुपया प्रति वर्ष का विदेशों में जा रहा है। जो मेरी प्रतिभा जो पढ़ने वाला छात्र होगा उसके बाद उसको वो क्या करते हैं, अनुसंधान में भी उसको एक और प्रोजेक्ट देते हैं, सब सुविधाएं देते हैं, तो वो फिर लौटने का नाम नहीं लेता। मेरी देश की प्रतिभा और पैसा दोनों जा रहा है, यदि उसके मन में भी ऐसा नहीं है कि वो शौक से जा रहा है। हाँ जरूर होड़ लगी, मेरा बच्चा कैसे विदेश में पढ़े, कैसे विदेश में पढ़े, कुछ गलतियां हमारी भी रही होंगी, उन गलतियों को हम भी सुधारेंगे, हम अवस्थापनाओं को विकसित करेंगे। और इसलिए स्टे इन इंडिया के तहत अभी सबसे आह्वान किया हमने अपने छात्रों से, जरूरत नहीं है, जो दुनिया में जाकर के मिलना है मेरे हिंदुस्तान की धरती पर आएगा। इसलिए हमने दुनिया के शीर्ष 100 विश्वविद्यालयों को ये कहा है कि आए हिंदुस्तान की धरती पर आए, और हमारे भी शीर्ष जो संस्थाएं हैं उनको भी हमने कहा कि जाओ आप पूरी दुनिया में जाओ, जहां हम लोगों ने ज्ञान में बाहर की फैकल्टी को आमंत्रित किया, अब हम ज्ञान प्लस में जो हमारी ये फैकल्टी है हम दुनिया को पढ़ाने के लिए बाहर जाएंगे। और इसलिए ये बहुत तेजी से ये आमूलचूल परिवर्तन होना है, इसलिए मन बनाना पड़ेगा सबको, मिशन मोड में आना पड़ेगा, पूरा मैदान खाली है। जिस तरीके से हमने नए छात्रों को कहा कुछ भी विषय ले सकते हो, विज्ञान के साथ आप साहित्य ले सकते हो, इंजीनियरिंग के साथ आप कविता ले सकते हो, संगीत ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो, और जब चाहो तुम आ जाओ और जब चाहो तुम चले जाओ। यदि परिस्थिति बस 2 साल में छोड़ के जाना चाहते हो तो 1 साल में तो आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, 2 साल में आपको डिप्लोमा मिल जाएगा, और 3 साल में छोड़ के जा रहे हो तो डिग्री मिल जाएगी। लेकिन यदि 2 साल में फिर लौट करके आना चाहते हो तो आप फिर वहीं से उसी क्रेडिट बैंक बना है जहां से आप फिर वहां से अपने भविष्य को शुरू कर सकते हो। बिल्कुल खाली मैदान है मेरे छात्रों के लिए, सारा का सारा मैदान खाली है। और अनुसंधान के क्षेत्र में तो प्रधानमंत्री जी ने पूरा नारा दिया। एक समय था जब देश बाहरी और आंतरिक संकटों को जूझ रहा था,
खाद्यान्न के संकट को जूझ रहा था, सीमाओं पर सुरक्षा के संकटों से जूझ रहा था। उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री होते थे लाल बहादुर शास्त्री जी। लाल बहादुर शास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था, पूरा देश एक साथ खड़ा हो गया था, दोनों संकटों को हमने मात किया था। और उसके बाद जब अटल बिहारी वाजपेयी आए, भारत रत्न अटल जी, उनको लगा कि नहीं अब जरूरत है साइंस की, विज्ञान की, तो उन्होंने जय विज्ञान का नारा दिया और पोखरण परीक्षण करके पूरी दुनिया में हिंदुस्तान को तीसरी महाशक्ति के रूप में स्थापित करने का रास्ता प्रशस्त किया। हमारे देश के वर्तमान यशस्वी प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा अब जरूरत है अनुसंधान की, जय अनुसंधान की, और इसलिए नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की अभी स्थापना कर रहे हैं। प्रधानमंत्री के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार की अध्यक्षता में होगा, शोध और अनुसंधान की संस्कृति होगी, और उधर तकनीकी की दृष्टि से जो नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम का गठन कर रहे हैं, नीचे तक तकनीकी कैसे जाए, हर चीज में तकनीक, और हमारा हमारा जो छात्र है तकनीकी प्रौद्योगिकी में शिखर तक कैसे जा सकता है, उसका भी हम लोग गठन कर रहे हैं। और इसलिए मैं ये सोचता हूं कि ये जो नई शिक्षा नीति आई है, ये नई शिक्षा नीति बिल्कुल नए कलेवर में आई है, ये राष्ट्रीय भी होगी, ये अंतर्राष्ट्रीय भी होगी, इसमें सब प्रकार की संभावनाएं हैं, कहीं किसी को भटकने की जरूरत नहीं है। अभी मैं ये देख रहा था आपने कई विदेशी संस्थाओं के साथ भी अपने अनुबंध के, मुझे खुशी हुई है, बहुत सारे विश्वविद्यालयों को मैं देख रहा हूँ। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की अभी आपने बात की, शायद दुनिया में अब हिंदुस्तान पहला देश होगा जो स्कूली शिक्षा से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ाएगा, पहला देश होगा हिंदुस्तान इस नई शिक्षा नीति के तहत हम लाएंगे। और वोकेशनल स्ट्रीम भी इंटर्नशिप के साथ ला रहे हैं हम लोग, छठवीं से वोकेशनल आप जो शिक्षण, शिक्षणेतर और वोकेशनल, इन तीनों में जो गैप रहता था इसको पार्ट दिया हमने, उस गैप को खत्म कर दिया, वो भी इंटर्नशिप के साथ जो है वोकेशनल ला रहे हैं। आपको जब बच्चा स्कूल से बाहर निकलेगा एक योद्धा के रूप में आएगा, और जब वो IIT तक पहुंचेगा तब उसको जो शिखर की छलांग होगी वो देश को शिखर पर पहुंचाएगा, जो आत्मनिर्भर भारत मेरे देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा है, उस आत्मनिर्भर भारत की ये जो नई शिक्षा नीति वो आधारशिला है। और इसलिए हम हर दिशा में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। मैं सोचता हूं कि आज जिस तरीके से आपने काम करना शुरू किया है इन 10 साल में, 12 साल में, आपने सामाजिक क्षेत्र में भी देख रहा हूं मैं कि जब हमने उन्नत भारत अभियान किया, एक भारत श्रेष्ठ भारत किया, आखिर क्यों ना हो, जो संस्थान मेरा मैं बहुत अच्छा हूं लेकिन मेरे अगल बगल सब खराब है तो मेरे अच्छे से होने से क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मैं अच्छा हूं तो मेरा समाज भी अच्छा होना चाहिए, मेरे लोग भी अच्छे होने चाहिए, मेरा देश भी अच्छा होना चाहिए। और यदि वो संस्था बहुत अच्छी है तो उसके इर्द गिर्द उसकी खुशबू जानी चाहिए। तो मुझे खुशी है कि आपने 5 गांव को लिया, और जब भी मैं वहां रो पड़ाऊंगा सबसे पहले मैं आपके गांव में जरूर जाऊंगा डायरेक्टर साहब, सबसे पहले मैं उन गांव में जरूर देखना चाहता हूं, क्योंकि उन गांव में मुझे रोपड़ दिखाई देगा, रोपड़ की प्रतिभा दिखाई देगी, उन गांव में मुझे उसका दर्शन होगा रोपड़ का, कि वो गांव बदल रहा है, उसके विचार बदल रहे हैं, उसके युवाओं को में जिज्ञासा है, गांव में सफाई है, कुछ नए नए कुछ काम हो रहे हैं, तो ये बहुत जरूरी है और वो आप कर रहे हैं, मुझे खुशी है इस बात की। पर्यावरण के क्षेत्र में मृदा गुणवत्ता निर्धारण, जल उपचारण, सभी आप कृषि के क्षेत्र में भी, मैं देख रहा था कि आपने पंजाब और वहां हिमाचल को लगभग 110 करोड़ की लागत से जो है कई परियोजनाओं पर आप किसानों के लिए काम कर रहे हैं, मुझे खुशी है। और ये छात्रों को इसलिए ये जो आत्मनिर्भर भारत है ये गांव में वहीं टिकेगा ये और वहीं से उठेगा ये, तो इस दिशा में भी आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मुझे उसकी भी खुशी है। और आप टैलेंट को विकसित भी कर रहे हैं, क्योंकि हमको टैलेंट खोजना भी है, टैलेंट को विकसित भी करना है और उसका विस्तार भी करना है, और जब इसका होगा तो मैं ये समझता हूँ कि तभी जो हम रिफॉर्म कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, और हम परफॉर्म भी तभी कर सकते हैं, और ये बहुत जरूरी है।
जो मैंने कहा कि ये जो हमारी शिक्षा नीति है ये राष्ट्रीय भी है, ये अंतर्राष्ट्रीय भी है, ये इम्पैक्टफुल भी है, ये इंटरेक्टिव भी है, ये इंक्लूसिव भी है, और इसलिए ये नई शिक्षा नीति में पूरी दुनिया में आप होड़ लग रही है कि नहीं हम भारत की नई शिक्षा नीति को लेकर के जा रहे हैं। मैं जरूर चाहूंगा कि आपके पूर्व छात्र उनका भी एक टास्क फोर्स हो, आपकी इस संस्था में भी एक टास्क फोर्स हो, इसमें विभागवार अच्छे से सेमिनार हो, हम नई शिक्षा नीति को कैसे करके नीचे तक ले करके जा सकते हैं, हम कैसे करके एक ऐसा परिवेश बना सकते हैं कि पूरी दुनिया में हम कह सकें कि जो 21वीं सदी का स्वर्णिम भारत है, जो आत्मनिर्भर भारत है, और जो मेरे देश के प्रधानमंत्री ने कहा कि 2024 में हम $5 ट्रिलियन की आर्थिकी को खड़ा करेंगे, इसका रास्ता निश्चित आपसे होकर के गुजरता है, मेरा भरोसा है, क्योंकि आपने यदि 10 साल में छलांग मारी है तो ये जो फैकल्टी है ये योद्धा की तरह जो काम कर रहे हैं इनका मैं अभिनंदन करता हूं। इनमें अब तो और ऊर्जा आएगी और मुझे भरोसा है कि अपने छात्रों को उस शिखर तक ले जाने के लिए कमर कस करके रात और दिन एक कर देंगे, और वैसे भी हम अपने को प्रमाणित कर रहे हैं, और अब तो परिवेश बहुत तेजी से बदल रहा है, बढ़ रहा है, निश्चित रूप में हम अपनी आशाओं के अनुसार, अपनी अपेक्षाओं के अनुसार, अपने लक्ष्य के अनुसार हम आगे कदम भी बढ़ाएंगे, प्रगति भी करेंगे, और हम अपने प्रदर्शन अच्छा करके विश्व के शिखर पर पहुंच करके दुनिया को बताएंगे भी कि नहीं हमें क्षमता है और हमने अपनी क्षमताओं को बता दिया कि नहीं दुनिया का की लीडरशिप हम हर क्षेत्र में कर सकते हैं। इस भव्य परिसर के उद्घाटन के अवसर पर मैं आपको फिर एक बार बहुत सारी शुभकामनाएं और बधाई देता हूं। धन्यवाद। धन्यवाद मंत्री महोदय। अब मैं डीन पारगमन परिसर प्रोफेसर पीके रैना जी को धन्यवाद ज्ञापन हेतु आमंत्रित करती हूं। I, on behalf of IIT Roper, would like to express my gratitude to Government of India, Honorable Minister of Education, Shri Ramesh Pokhriyal Nishank ji, Honorable Minister of State for Education, Shri Sanjay Dhotre ji, Secretary Higher Education, Shri Amit Khare ji, Board of Governors, Chairperson of IITs from very its inception, Professor T. Ramasamy, Professor B. S. Ramamurthy, and Padam Shri Leela Poonawalaji, current Director and DOG Chairman, Professor S. K. Das, Founder Director, Professor M. K. Surappa, all the DOG members from very beginning, who have been contributing and guiding this institute all through this decade. Dear faculty members, staff, and students of IIT Roper, today we feel greatly obliged for this proud moment initiated by Ministry of Education, Government of India, for being with us at this historic place which we inherited from one of the oldest civilization of the world, Indus Valley Civilization, inhabited thousands of years back, nourished by five rivers from great Himalayas, served, enlightened, and protected by 10 great gurus. There is a contribution of large number of people of India, state of Punjab, and particularly from IIT Roper in dreaming, visualizing, initiating, and working out the details to bring it to reality of world-class infrastructure that we have started seeing today for imparting the world-class education to future generations. I take this opportunity to recall and visualize the moments when fraternity of this institute was putting collective efforts and Government of India has been very generous in helping all through this endeavor. The contributors in creation of this marvelous institute facing quite a few challenges to come up
during this first decade, especially in terms of infrastructure, are innumerable. This infrastructure would play an important role in putting to practice the dreams of the visionary people of this country to serve the nation with special emphasis on the regional development. I, on behalf of IIT Roper, would like to thank from the core of my heart all the contributors in bringing up the campus to life and participants in today's important event. Today, we feel greatly obliged for having this proud moment in spite of the pandemic and express our sincere thanks to Ministry of Education, Government of India, for initiating the process of the inauguration and making it memorable with the presence of Honorable Minister of Education, Shri Ramesh Pokhriyal Nishank ji, Honorable Minister of State for Education, Shri Sanjay Dhotre ji, for sparing the time from their busy schedule and appreciating and guiding us towards the future vision of the country. Let me close with quote on our logo, Dhiyo Yona Prachodayat. Let the intellect be enlightened on right path. तो आज के सभी उपस्थित गणमान्य एवं अन्य सदस्यों से मेरा बहुत बहुत उनको धन्यवाद देना चाहता हूँ जो आज इस अवसर पर हमारे साथ रहे. जय हिंद, वंदे मातरम. अब मैं आप सभी को राष्ट्रगान हेतु आमंत्रित करती हूँ.